मैं डीएनडी से जाता ही नहीं। कहाँ ले जा रहा है? सर सिस्टम भी तो दिखना चाहिए। अब वो नहीं दिखा, ये दिखा बस। अरे नॉर्मल वो कुछ नहीं दिख रहा उसके अंदर। ऐसा है ना कि लैपटॉप खोल रहे हैं तो देखना चाहिए कि हाँ भाई आईटी के बंदे हैं, सिस्टम के पास बैठे हुए हैं। और सभी हैं। देखो इसको ये लो और घुसा दो इसमें। कड़क सीधे टूट खुल गया। चिपक क्यों ना? ऐसा लगता है और भी अंदर से हुआ है ना? हाँ। रैम का रैम इसमें हमें स्टैंडर्ड 16 में आया तो 16 करके 32 लगा रहा है, 32 कर रहा है। बैटरी हेलो, अच्छा ठीक है। ठीक है। थर्ड फ्लोर पे है, नाम लिखा हुआ। हाँ, मैं बोल देना, फोन कर दूँगा। ठीक है।